दोस्तों, यह लड़के जब इस मिट्टी को हटा रहे होते हैं तभी इन्हें इसमें से बेशकीमती एक मटका मिलता है जिसे यह लोग खोलते हैं तो इसमें से तो यह जादुई चश्मा निकल आता है और यह जब इसे पहनकर देखते हैं तो इन्हें तो अंग्रेजों के जमाने के खजाने दिखने लगते हैं और यह यहाँ पर आकर इस सोने के पत्थर को निकाल लेते हैं और इसे लाकर अपने गाड़ी में रख देते हैं और फिर यह लोग यहाँ पर आकर यहाँ गड़े हुए पैसे भी निकाल लेते हैं। तभी इन्हें यह आदमी देख लेता है और उनके पास आकर कहता है, भाई साहब, ये जादुई चश्मा आप मुझे दे दो, मैं आपको इसके 5 लाख रुपए दूंगा। तो ये इसे 5 लाख में ये जादुई चश्मा बेच देते हैं। और अब इसके साथ ऐसा कुछ होता है वह देखने से पहले गणेश भगवान का नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और ये तुम नकली चश्मा होता है, उन्होंने तो इसे बेवकूफ बना दिया।